हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो जैसा कि आप सभी जानते हो कि मेरी बाइक को लेकर क्या इश्यूज चल रहे थे। एक्चुअली में इसमें इंजन नॉइस आ रही थी, जिसके लिए मैंने कंपनी में कंप्लेंट भी किया था। तो उन्होंने मुझे सर्विस स्टेशन में विज़िट के लिए बोला था। तो जब नेक्स्ट डे मैं विज़िट करने के लिए गया तो उन्होंने प्रॉपर्ली चेक किया और उसके बाद उन्होंने बोला कि जो पर्टिकुलरली स्पेयर पार्ट है इसका जो चेंज होना है, जिसकी वजह से वो इश्यूज़ आ रहे हैं, वो चेंज कर कर देखेंगे। अगर उसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो फिर इसमें और भी काम किया जाएगा। तो मैं उनके पास तकरीबन सुबह 11:30 बजे पहुंच गया था और मेरा नंबर आने में अभी 2 से 3 घंटे और बाकी थे। तो मैं अपनी बाइक को वहीं पर छोड़कर चला आया और शाम को उन्होंने मुझे मेरी बाइक 6 बजे के आसपास मेरे हैंड ओवर किया और उन्होंने कहा कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। थोड़ा सा नॉइस अभी भी बना हुआ है, वो थोड़ा जब आप चलाओगे तो उसके बाद वो ऑटोमेटिकली आवाज़ चली जाएगी। तो आज मैं ये वीडियो डाल रहा हूँ। आज इस बात को हुए हुए पूरा 1 वीक कंप्लीट हो गया है और 1 वीक के बाद जो मेरा इंजन नॉइस है वो अभी भी वैसा ही है जैसा पहले था। इसमें कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं आई है। मैं आपको इंजन नॉइस सुना देता हूँ ताकि आप भी समझ पाओ कि वो साउंड चली गई है या फिर अभी भी आ रही है। तो यहाँ पर आपने सुना होगा इंजन से जब मैं थ्रॉटल देने के बाद उसको छोड़ता हूँ और वो आइडल कंडीशन में आने लगता है, उस टाइम वो इंजन अजीब सी साउंड निकालने लगता है और ये साउंड सुनने में बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग है। ये साउंड एक्चुअली में आती तब है जब आप 50 से 60 किलोमीटर की स्पीड पर होते हो और एकदम से कर्व आ जाता है और जब आप अपने एक्सीलेटर को कम करते हो तो उस टाइम जब वो कम हो रहा होता है उस टाइम आपका इंजन बहुत ही अजीब साउंड करने लगता है और वो साउंड सुनने में भी बहुत बेकार है और आपके ड्राइविंग एक्सपीरियंस जो होता है उस पर भी उसके बैड इफ़ेक्ट पड़ते हैं। मैं आपको फिर से वो साउंड सुनाता हूँ, आप सुनिए। तो यहाँ पर आप अच्छे ढंग से समझ चुके होंगे कि मैं किस टाइप की साउंड की बात कर रहा हूँ। बहुत सारे भाई हैं जो मुझसे कमेंट कर कर पूछते हैं कि उनके इंजन में से भी नॉइस आ रही है, तो वो इस नॉइस को सुनकर ट्रेस कर सकते हैं कि उनका इंजन किस टाइप की साउंड निकाल रहा है। अगर उस उनके इंजन से भी इसी टाइप की साउंड आ रही है तो वो भी प्रॉपरली चेक कराएं अपनी बाइक को। हो सकता है उनके इंजन में भी कोई ना कोई डिफेक्ट हो और उनका भी कोई इंजन का स्पेयर पार्ट चेंज होना हो। तो आशा करता हूँ कि कंपनी इसको जल्दी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगी और जो ये ग्लिच है ये दूर होगा और जो भी मेरी बाइक के साथ इश्यूज चल रहे हैं वो बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएंगे। और बहुत सारे भाई मुझसे पिछले वीडियोस में कमेंट कर कर पूछ रहे थे कि क्या वो अपना एग्जॉस्ट चेंज कर दें, उनको न्यू एग्जॉस्ट डालना है अपनी बाइक में। तो उन सभी भाइयों से मेरा एक निवेदन है। वो एक्चुअली में मुझे भी बोल रहे थे कि आप मॉडिफाई कीजिए अपने एग्जॉस्ट को और इसमें दूसरा एग्जॉस्ट लगाइए, इसकी साउंड सुनाइए हमको। तो मैं उन सभी भाइयों से ये कहना चाहता हूँ कि इस बाइक में न्यू एग्जॉस्ट की कोई भी ज़रूरत नहीं है और अगर आप ऐसा करते हो तो ये आपके इंजन के ऊपर बैड इफ़ेक्ट डालने वाला है। और यहाँ पर आप इसकी साउंड सुनिए, आपको लगता है क्या कि इसको न्यू एग्जॉस्ट की ज़रूरत है। और जिन भाइयों ने अभी ये न्यू न्यू बाइक ली है उनसे मैं यही कहना चाहता हूँ कि जब आपकी बाइक 5 से 10 हज़ार किलोमीटर चल जाएगी तब आपका जो एग्जॉस्ट है वो अच्छी साउंड देने लगेगा। जैसे जैसे आप अपनी बाइक को ड्राइव करोगे इसकी साउंड और ज़्यादा खुलती चली जाएगी और आने वाले टाइम में आपको महसूस होगा कि आपको किसी भी तरीके से अपनी बाइक का एग्जॉस्ट मॉडिफाई कराने की ज़रूरत नहीं है। तो आशा करता हूँ कि जो लोग मेरे इस वीडियो का वेट कर रहे थे कि मेरे इंजन की प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं हुई है, उनको अपडेट मिल चुका होगा। अब जो आने वाला अपडेट है, अब टेक्निकल टीम आनी है, उन्होंने मुझे कंफर्म किया है। तो बाहर से टेक्निकल टीम आएगी, वो बाइक को देखेगी तो फिर पता चलेगा कि इसमें क्या इश्यूज़ है क्या नहीं है। तो उसके लिए नेक्स्ट वीडियो मेरा बहुत जल्दी आएगा। और इसके साथ साथ कुछ एक और वीडियोस भी है, बीच में थोड़ा मैं बीमार हो गया था तो उस वजह से मैं वो वीडियोस नहीं डाल पाया। तो अब कंटिन्यू मेरे वीडियो आने वाले हैं, तो जो भी अपडेट रहेंगे मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और ख़ासकर जो लेमिनेशन है टैंक की, इसके ऊपर भी वीडियो बहुत जल्दी आने वाला है। आप देख रहे हैं इसमें स्क्रैचेस पड़े हुए हैं और इसको तकरीबन 1 साल हो चुका है। और 1 साल के बाद जब मैं अपनी लेमिनेशन को निकालूंगा तो इसमें इसके क्या बैड इफ़ेक्ट रहेंगे या क्या इससे फ़ायदे होने वाले हैं, वो सब कुछ आपको उस वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। तो स्टे ट्यून और जो लोग न्यू जुड़े हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली जो भी इंफॉर्मेशन है वो आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय, टेक केयर।